लो फिर आ गए हम प्रकृति की गोद में। बहुत ही भारी पड़ता है मेरे लिए कहने में, बट बस कह दिया। सो मैं वापस ले चल रही हूँ आपको एक ऐसी जगह जो बहुत ही खूबसूरत है, तुंगारेश्वर। नाम तो सुना ही होगा, नहीं सुना तो कोई बात नहीं, वीडियो देख लेना। हम आज ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ 3 खूबसूरत चीज़ें हैं। एक भोलेनाथ का मंदिर, दूसरी चीज़ तुंगारेश्वर वाटरफॉल, और तीसरी ये आसपास का जंगल, ये पेड़, ये ग्रीनरी, ये हवा और ये बहता हुआ पानी, उसकी आवाज़। ये सारी चीज़ें आपको और आपके मन को ना सुकून देती है। तुंगारेश्वर आप मॉनसून के वक्त विज़िट ज़रूर करना, ताकि आप ये सारी चीज़ों के मज़े ले सकें। और चल के ट्रैक ज़रूर करना, बिकॉज इसी में मज़ा है, सच कह रही हूँ। बाकी चलिए एंजॉय कीजिए मेरे साथ में इस वीडियो को। Hi guys, welcome back. This is Padmini and you're watching our channel The Zingat Girl. तो मैं सुबह सुबह उठ के संडे के दिन अपनी नींद ख़राब करके आई हूँ ऐसी प्यारी सी जगह तुंगारेश्वर। नाम सुना है आप लोगों ने? नहीं सुना है? कोई बात नहीं, ये वीडियो देख लो, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और काफ़ी मज़े करोगे आप मेरे साथ में। बहुत फेमस जगह है ये वैसे तो, बिकॉज़ यहाँ पे वाटरफॉल है, मंदिर है और इतनी प्यारी खूबसूरत ये जगह भी है। बिकॉज़ आसपास जो है ना पूरा जंगल है, तो बहुत मज़े आएंगे। बस अभी ये थोड़ा सा ट्रैक वाला एरिया है, तो हमें थोड़ा सा चल के जाना है ऊपर तक। ये जो आप देख रहे हैं, इसे देख के मुझे ऐसा लगा था कि यहाँ पे कुछ भरना पड़ेगा पैसा वैसा अंदर जाने के लिए, बट इट इज़ फ्री। तो फ्री में हम इतनी खूबसूरत जगह का मज़ा ले सकते हैं। तो आप लोग भी आइए, यहाँ पे फ्री है एकदम। कैसे पहुँचना है, कैसे आना है, वो तो मैं आप लोगों को बता दूँगी। तो बस देखते रहिए। आप लोग जो मेरे पीछे ये छोटी सी लेक देख रहे हैं, इसको आपको पार करना है और फिर सीधे सीधे यहाँ से चलते हुए आपको जाना है। लेकिन थोड़ा सा संभल के पार करना बारिश के वक्त, बिकॉज थोड़ा सा उसका फोर्स जो है वो ज़्यादा है, तो कहीं फिसलना चाहिए। तो क्या आप इसको देख के समझ पाए ये क्या है? ये ग्रास हॉपर है, जिसको मेरी नज़र ने पकड़ लिया। बिकॉज आई लव एनिमल्स, इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स। सिर्फ एक को छोड़ के, छिपकली से मुझे बहुत डर लगता है, बहुत ज़्यादा। मेरी बचपन में एक आदत थी, मैं बटरफ्लाइज़ को पकड़ कॉम्पास में ना बटरफ्लाइज़ को पकड़ के लेके आती थी और घर में लाके फिर आंगन में उसको छोड़ देती थी। तो मम्मी बोलती थी इतनी मेहनत करती कि वो जंगल में घूम के बटरफ्लाइज़ को पकड़ के लेके आती ट्यूशन के बहाने और लाके घर के यहाँ पे छोड़ देती। आप लोगों ने कभी बटरफ्लाइज़ पकड़ा है तो कमेंट करो। Why I'm loving this place because of nature, but obvious इतना हरा भरा, इतना खूबसूरत लग रहा है। इन केस अगर आप लोग यहाँ पे आना चाहते हैं, सोच रहे हैं आने का, तो प्लीज़ मॉनसून ख़त्म होने के पहले आइए और चलते हुए जाइए, तभी मज़ा आएगा। वरना गाड़ी पे आप कुछ मज़ा ही नहीं ले पाओगे, बिकॉज ऊपर जाएंगे, भोलेनाथ का मंदिर है एंड देन वहाँ पे वाटरफॉल है। इससे अच्छा यहाँ से मस्त एकदम जाइए और उसके बाद में वहाँ की चीज़ों का मज़ा उठाइए, डबल धमाका।
वैसे जब मैंने यहाँ पे आने का सोचा था, मैंने ये नहीं सोचा था कि यहाँ पे बहुत सारे लोग हो गए। बिलीव में बहुत सारे लोग मुझे दिखे हैं यहाँ पे। दैट मीन्स अच्छी जगह है, आप लोगों को भी आना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है ना कि मैंने ना बटरफ्लाइज काफ़ी टाइम से देखे नहीं थे, और यहाँ पे आके मुझे वो सारी चीज़ें देखने मिल रही है। और आप लोगों को पता ही होगा, तुंगारेश्वर ये जो जगह है इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहा जाता है, और ये कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है हमारे संजय गांधी नेशनल पार्क जो कि बोरीवली है उससे। तो काफ़ी खूबसूरत है और मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है। और आई एम जस्ट थिंकिंग कि मुझे कुछ ऐसे जानवर वानवर दिखाई दे, पर मुझे दिख नहीं रहे। ऐसे प्यारे प्यारे से ना बीच बीच में आपको ऐसे नदी टाइप्स मिलेंगे। तो पहुंच गए तुंगारेश्वर मंदिर। कुछ 1 घंटे ऑलमोस्ट तो लगता है आपको ट्रैक करके ऊपर तक आने के लिए। और आसपास में शौचालय देखते हैं, सूसू वूसू करते हैं, फ्रेशन अप होते हैं और फिर मंदिर जाते हैं। तो यहाँ आसपास में शॉप्स भी है, यानी कि मिठाई और भगवान को चढ़ाने वाली सारी चीज़ें भी आपको मिल जाएगी। तो अभी अंदर एंट्री करते हैं मंदिर की तरफ एंड देन वाटरफॉल। तो गाइस ये जो दिख रही है ये मंदिर है, और यहाँ पे जो है पॉन्ड है जहाँ पे लोग जाके नहा रहे हैं। वैसे क्या है ना, अंदर मंदिर में कैमरा अलाउड नहीं था, तो भगवान के दर्शन हो गए। और कैमरा अलाउड था नहीं था, रिस्क नहीं लेना था, इसलिए हम लोग अंदर कैमरा जो है वो लेके नहीं गए। अभी उस तरफ भी रास्ता है जाने का, लेकिन आई एम थिंकिंग कि हम लोग यहाँ जाएंगे, शायद से यहाँ पे वाटरफॉल है। अभी जा रहे हैं हम धबधबे के पास में, मेरे साथ लगे रहिए। और ये देखो कितना क्लीन पानी है। ये देखो लोग चड्डी पहन के आते हैं और चड्डी छोड़ के चले जाते हैं। बहुत सारी चड्डियाँ मिलेगी आपको यहाँ पे। और वहाँ पे देखो धबधबा, लेकिन सब लड़के लोग दिख रहे हैं मेरे वहाँ पे। फिर भी मैं जाऊँगी, डुबकी भी मार सकते हैं, थोड़ा सा पानी भी है, डुबकी मारेंगे। ऐसी जगह पे कुछ समझना है ना, तो कोने कोने वाला जो रास्ता है उसको बस पकड़ के चलते रहो, पहुंच जाओगे। इतनी मेहनत करने के बाद में, मेहनत करने के बाद में मज़ा आएगा। चलो अंदर चलते, मज़े लेके खाएंगे।
सो गाइस हो गया है, अब जाने का वक्त आ चुका है। आई एन्जॉयड अ लॉट। आई होप कि आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा। तो पहली जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको यहाँ पे पहुँचना कैसे है। तो ये जो तुंगारेश्वर है ये वसई में आता है। तो आप लोग जो है वसई स्टेशन से उतर के प्राइवेट या फिर आप शेयरिंग ऑटोज़ जो है वो ले सकते हैं। कॉस्टिंग तो मुझे पता नहीं है, लेकिन उतना ही होगा, 15-20 रुपये तक होगा या 30 रुपये तक ज़्यादा से ज़्यादा होगा। तो आप वो ऑटो ले सकते हैं या फिर आप वसई फाटा जो है वहाँ पे उतर जाइए एंड वहाँ से जो है कुछ 3 किलोमीटर आपको गांव का रास्ता है वो आपको चलना है। देन आपको एक चेक पॉइंट दिखेगा, वहाँ से देन आपकी ट्रैक जो है वो स्टार्ट होती है। तो अब वसई फाटा जो है वो बेसिकली हमारा मुंबई अहमदाबाद हाईवे जो है NH8 वहाँ से एकदम पास में ही है। तो आप अगर मुंबई से आ रहे हो तो आपको राइट साइड में मिलेगा और अहमदाबाद से आ रहे हो तो बड़ा लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा। तो काफ़ी मज़ा आया, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। यहाँ पे कुछ भी चार्जेबल नहीं है, फ्री है। जब भी आओ वाटर बॉटल ज़रूर कैरी करना, बिकॉज जो ट्रैक वाला एरिया है वहाँ पे बिल्कुल भी खाने की चीज़ें नहीं मिलती है, प्लस पानी वगैरह भी नहीं मिलता है। आप जब ऊपर आते हो तभी आपको जो है पानी या नाश्ते की चीज़ें मिलती है। खाने के लिए इतना कुछ खास नहीं था, वही सारी चीज़ें, वड़ा पाव एंड कटलेट, ये वो तेल वाली चीज़ें, वही सारी चीज़ें। एंड मुझे तो बहुत मज़ा आया। इट्स लाइक कि मॉनसून का फर्स्ट वाटरफॉल जो है, दबदबा जो है, वो मैंने इन्जॉय किया यहाँ पे आके। प्लस ऑब्वियसली महादेव के दर्शन भी हो गए। इट वॉज जस्ट ग्रेट एक्सपीरियंस। आई होप यू लाइक इट। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। सो आई वुड से जिंगाट गर्ल की सेवाएं जारी रखने के लिए प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कीप लविंग एंड कीप सपोर्टिंग। बाय बाय, लव यू ऑल। तो एक काफ़ी इम्पॉर्टेंट बात आप लोगों से शेयर करनी थी मुझे। इट्स लाइक कि कुछ लोग ये समझते हैं कि ब्लॉगर्स की लाइफ बहुत अच्छी होती है या यूट्यूबर्स की लाइफ बहुत अच्छी होती है। दैट्स रियली नॉट ट्रू। कुछ लोगों को ये भी लगता है कि ये लोग तो बड़े मज़े में घूमते होंगे, खाते होंगे, पीते होंगे, बड़ी ऐश है इन लोग की, ऐसे कुछ लोगों की सोच होती है। बट इट्स नॉट रियली ट्रू। इट्स लाइक सबका संडे होता है, संडे को सबको मज़े करने होते हैं, बट स्टिल सुबह 4:30 बजे उठ के इस तरीक़ा का ट्रैवल करना एंड इस तरीके की स्ट्रगल करना, ऐसे व्लॉग्स बनाना, इट्स रियली नॉट ईजी। तो प्लीज़ ऐसे किसी को जज मत कीजिए। इन लोगों को कुछ करना होता है, आगे बढ़ना होता है, इसलिए वो ऐसा कुछ कदम उठाते हैं अपने लाइफ में और आगे बढ़ते हैं।